Good afternoon, students. Today we are going to read second chapter of our English reader book. The name of our chapter is Walking Together. So students, open page number 10. Take a pencil in your hand and open the page. Let's start reading the first paragraph of this chapter. This extract is from the novel Swiss Family Robinson by J.R. Weiss. Read how a family that is marooned on an island after their ship was destroyed in a storm work together and build a shelter for themselves. Ye extract Swiss Family Robinson novel. नॉवल का नाम क्या है? स्विस फैमिली रॉबिन्सन, जिसके राइटर जे आर स्विस हैं, उससे लिया गया है, यानी उसका एक पैराग्राफ है नॉवल का. अब हम इस चैप्टर में रीड करेंगे कि कैसे एक फैमिली जिसका सिप स्टॉर्म क्या होता है, तूफान, जिसका सिप जो था वो तूफान में डिस्ट्रॉय हो गया था, स्टॉर्म में डिस्ट्रॉय हो गया था, वो कैसे एक आइलैंड पर हेल्पलेस होने के बावजूद एक साथ काम करते हैं और मिलकर अपने लिए शेल्टर बना रहे थे. ओके स्टूडेंट्स, सो लेट्स रीड द नेक्स्ट पैराग्राफ. दैट नाइट वॉज वी स्लेप्ट ऑन द ग्रास अंडर द ट्री. इन द मॉर्निंग आवर फर्स्ट task was to make a ladder. We had to have a ladder in order to climb into the house that we were going to build in a giant tree. We had plenty of rope, but we needed pieces of bamboo to make the steps of the ladder and also to make some bows and arrows. Writer यहाँ बता रहा है कि वो लोग उस रात एक tree के नीचे घास पर सो रहे थे और सुबह उनका क्या काम था, लैडर बनाना. उस लैडर की हेल्प से ही वो अपने घर में चढ़ सकते थे, क्लाइम कर सकते थे, और उनका ये घर पता है कहाँ था, ट्री पर. लैडर बनाने के लिए उन्हें रोप एंड पीसेस ऑफ बैम्बू की नीड थी, जिससे वो लैडर के स्टेप्स बना सकें, और लैडर के साथ साथ बोज एंड एरो बनाने के लिए भी उनको रोप एंड बैम्बू की ज़रूरत थी. We found some bamboos growing by the river at some distance from the wood. We cut the pieces of we needed and bound them together in the bundle to carry back to the woods. On our way there, Ernest carried the bundle while Fritz and I held our guns ready. For we never knew what wild animals we should meet. Our brave dog Flora walked in front of us. Suddenly Flora jumped into some bushes, barking excitedly. Immediately a flock of flamingos flew out. राइटर कहता है कि कुछ बैम्बूस रिवर के पास वुड से कुछ डिस्टेंस पर लगे हुए हैं. उन्होंने अपनी नीड के अकॉर्डिंग बैम्बूस के कुछ पीस कट कर लिए और उनका बंडल बना लिया. जब इस बंडल को वो कैरी करके ले जा रहे थे, तब अर्नेस्ट ने बंडल को कैरी किया हुआ था, जबकि फ्रिट्स, यहाँ पे ये अर्नेस्ट और फ्रिट्स क्या है, नेम है मेंबर्स के, फ्रिट्स और मैंने अपनी गन्स को रेडी रखा हुआ था, क्योंकि हम नहीं जानते थे कि रास्ते में हमें कौन सा वाइल्ड एनिमल्स मिल सकता है. राइटर यहाँ पे ये सारी स्टोरी बता रहा है. और उनका ब्रेव डॉग जिसका नाम फ्लोरा था, उनके आगे आगे चल रहा था. फ्लोरा सडनली झाड़ियों की तरफ गया और बार्किंग करने लगा, और तभी फ्लॉक ऑफ फ्लैमिंगोस, यानी फ्लैमिंगोस क्या है, बर्ड्स के नेम है, उसका जो फ्लॉक था फ्लैमिंगोस का, वो वहाँ से उड़ जाता है, फ्लू आउट हो जाता है. It took us a long time to make the ladder, but we succeed in finishing it before nightfall. Then we had to fix it to one of the lower branch of our giant tree. We did this by shooting an arrow with a rope attached to it over the branch. The ladder was then pulled up and fixed in a place. Writer यहाँ कह रहा है कि उसको लैडर बनाने में बहुत टाइम लग गया, लेकिन रात होने से पहले उन्होंने लैडर को बनाकर तैयार कर लिया. फिर उन्होंने उस लैडर को ट्री के लोअर ब्रांच पर फिक्स कर दिया. उन्होंने लैडर को फिक्स कैसे किया, एरो को ब्रांच पर शूट करके. इट टुक अस सेवरल डेज टू मेक आवर हाउस इन द ट्री. द यंगर बॉय हेल्प बाय सर्चिंग फॉर प्लैंक्स. Now students, move on next page, page number 11. On the seashore,
They loaded these on the back of the cow and the donkeys and brought them to us. Fritz and I were busy cutting away the branches in the middle of the tree. Then we nailed down some planks and made a floor with a wooden fence around it. We hung 6 hammocks onto some higher branches. Finally, we covered the branches above us with a sail cloth to make a roof. Later on, I intended to make a wooden roof. राइटर यहाँ कह रहा है कि उसे ट्री पर हाउस बनाने में बहुत सारे दिन लग गए. जो यंगर बॉय था उसने प्लैंक्स मीन्स क्या होता है, थिन पीस ऑफ वुड यूज्ड फॉर मेकिंग थिंग्स, यानी छोटे छोटे वुड्स के पीसेस जो चीज़ें बनाने के लिए यूज़ होते हैं. वो सी शोर के पास प्लैंक्स को ढूंढने में उस यंगर बॉय ने उनकी बहुत मदद की. वो ये प्लैंक्स काउ और डंकी की बैक पर कैरी करके लाए हमारे पास. राइटर और फ्रिट्स ट्री के मिडल से ब्रांचेस को कट करने में बिजी हो गए. फिर उन्होंने कुछ प्लैंक्स पर नेल यानी कीले लगाकर प्लैंक्स यानी वुड्स के पीसेस, उसको पे नेल्स कीले लगाकर उसको फ्लोर बनाया और उसके चारों ओर वुडन फैंस भी तैयार कर लिया. फिर उन्होंने 6 हैमॉक्स मीन्स क्या होता है, यहाँ पे स्विंग बेड्स यानी झूले टाइप के बेड, हायर ब्रांचेस पर उन हैमॉक्स को हंग कर दिया. फाइनली उन्होंने ब्रांचेस को सेल क्लोथ से कवर किया और रूफ तैयार कर ली, और बाद में उन्होंने वुडन रूफ तैयार करने की सोची. ओके स्टूडेंट, सो फर्स्ट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर नंबर 2 इज फिनिश्ड. वी विल कंटिन्यू द सेम चैप्टर इन नेक्स्ट वीडियो. स्टे सेफ, स्टे हेल्दी एंड कीप लर्निंग.